मुबारक है आज सुनिए हदीसे और दिलों को बाग बाग कीजिए हदीस मुबारक जिसका मफहूम है क्या करीम रही सलात व सलाम एक दिन मजमु सहाबा में बैठे ये इरशाद फरमाते हैं कि ए सहाबा मैं तुम्हें वो चीज़ ना बता दूँ जिसका अजर सबसे ज़्यादा है और क़यामत वाले दिन मेरा मुक़र्रब तरीन बंदा होगा वो हो। तो सहबा कर से अर्ज़ करते हैं या रसोल्ला हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान हो जाए इरशाद फरमाइए हमें बतलाइए कि वो कौन सा ऐसा अमल है जिससे हम क़यामत वाले दिन आपके मुक़र्रब तरीन बंदे होंगे तो आका करी सलात व सलाम ने इर्शाद फरमाया कि ए मेरे दोस्तों ऐ मेरे सहाबा तुम में से क़यामत के दिन मेरे मकर तरीन बंदा वो होगा जिसके अखलाक सबसे अच्छे होंगे जिसके अखलाक सबसे अच्छे होंगे वो क़यामत वाले दिन सबसे ज़्यादा मेरे करीब हो रब के महबूब का महबूब तरीन बंदा कौन होगा जिसके अखलाक अच्छे होंगे आज हजरत अगर कोई बंदा हमारे साथ बुरा कर जाए और हम बदले में बुरा करें तो क्या मिलेगा दो मिनट तीन मिनट पाँच मिनट नफ्स खुश हो जाएगा दिल खुश हो जाएगा कि हाँ भाई उसने मुझे गाली दी है तो मैंने भी बदले में सुनाई है आगे तो कुछ नहीं है अगर तुम कर देता है अगर तेरा अखलाक अच्छा है अगर तेरे अंदर नरमी है तो फिर क्या है कि आकक्री मल सलात सलाम ने इशाद फरमाया कयामत के दिन सबसे ज़्यादा करीब मेरे होगा वो बदला अब अगर किसी ने मार दिया तो बदले में तूने भी मार दिया भाई उसने मारा मैंने भी कस के मारा है क्या मिल जाएगा तीन चार मिनट दिल खुश होगा बाद में फिर वही काम है तो क्यों ना नरमी अख्तियार की जाए क्यों ना माफ़ करना सीखा जाए क्यों न एक दूसरे के साथ प्यार और मोहब्बत बांटी जाए ये हमारे हाथ में है कि हमने नफ्स को राज़ी करना है या रब ताला के महबूब के महबूब बनना है हमने ये हमारे ऊपर है अब देखे ना हज़रत सब कुछ जो है ना अखलाक पे रुका हुआ है अब घर में चले जाए बीवी अपने शोहर को कहेगी आप मेरा ख्याल अच्छा रखते हैं, खाना पीना कपड़े वगैरह ख़र्चा वगैरह हर चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा देते हैं और मेरा ख्याल भी रखते हैं, मुझ पर तोज्जो भी ज़्यादा करते हैं, लेकिन मुझे एक शिकायत है आपसे आप औरों के सामने मेरी इज़्ज़त का ख्याल नहीं रखते आप सख्त वोट देगा आप भले मुझे कुछ ना दें जहाँ मुझे सौ देते हैं वहाँ पर दस दें जहाँ मुझे दस कपड़े ला कर देते हैं वहाँ पर एक ला कर दें, लेकिन मुझे लोगों के सामने ना सख्ती से ना बोला करें, मेरी इज्जत का ख्याल रखा करें मैं गुजारा कर लूँगी लेकिन नरमी किया करें मेरे ऊपर फिर शौहर भी कहता गया कि तू मेरे कपड़े ना दो मैं पचास रुपये दे के धोबी से धुलवा लूँगा खाना ना बना मैं होटल से खा लूँगा लेकिन क्या कर मेरे माँ बाप के साथ अच्छी तरह पेश आया कर मतलब कि घर में जितना माल दौलत है अगर अखलाक नहीं है ना जी वहाँ पर भी लड़ाई है मुतालबात है अगर तेरा अखलाक अच्छा नहीं है तो तेरी माँ भी तुझ पे यकीन नहीं करती घर में कोई बंदा झूठ बोलता हो अखलाक अच्छा नहीं है तो अगर वो भी कहे ना कि अम्मा पैसे जोड़ ली हैं मैंने तुझे उम्र पे भेजने लगा हूँ और जा भी तू तो झूठ बोलता हर बकर तेरे पे किसने इतबार करना है अगर हमारा अखलाक अच्छा नहीं है अगर हमारी आदात अच्छी नहीं है तो जो सबसे ज़्यादा हमारे क्लोज़ रिलेटिव है ना जो सबसे ज़्यादा हमारे करीबी रिश्तेदार हैं माँ ही हैं वो भी हमारे ऊपर इतबार नहीं करे वो भी हमसे तंग हो जाएगी कि इसके अखलाक अच्छे नहीं हैं बीवी शौहर के सबसे ज़्यादा करीब है अगर अखलाक अच्छा नहीं है तो वो भी तंग है तो साहिब ये जो दीन हम फैलाने निकले हैं ना या जो दीन का झंडा हमने उठाया हुआ है, ये ये दिन नहीं है इस तरह नहीं दिन फैलता कि आप हज़रत अपने आप को सामने रखें और दूसरों को भूल जाए कभी माफ़ करना सीखा हमारे बच्चे हमारा माशरा ख़राब क्यों हो रहा है वजह पता क्या है कि हमारे बच्चों ने कभी हमें माफ़ करते नहीं देखा हमारे बच्चों ने कभी हमें एक दूसरे के साथ अच्छी तरह गुफ्तु करते नहीं देखा उन्होंने जब भी हमें देखा है लड़ते देखा है उन्होंने जब भी हमें देखा है गाली देते देखा है फिर अगर हमारा बच्चा इस तरह का को कोई काम करे ना कि गली में लड़ाई हो जाए और वो भी लड़ के आ जाए अगले का सर फाड़ के आ जाए तो हम कहते हैं भाई मेरा बच्चा बड़ा दिलेर है बड़ा बोल्ड है मेरा बच्चा ताकतवर है जवाब देना जानता है भैया वो बोल्ड नहीं है वो ताकतवर नहीं है वो बदतमीज़ है वो बोल्ड नहीं है वो बदतमीज़ है वो क्यों हमारे बच्चे बदतमीज़ हो वजह क्या है कि उन्होंने हमें कभी देखा ही नहीं है कि हमारे अखलाक इस तरह के हों वो कुछ हमसे सीखें कभी हमने गली महल में रहते हुए एक दूसरे को माफ़ किया हमारा अखलाक अच्छा है या कोई हमारी ऐसी बात कि हमारे बच्चे में वो डिलीवर हुई नहीं क्या हुआ लड़ाई झगड़ा एक दूसरे की नाराज़गी फसाद नफरतें अदावतें क़ुदूरतें ये हम अपने बच्चों में डिलीवर कर रहे हैं और तो कुछ नहीं है अखलाक जब हमारा अच्छा नहीं है तो हमारे बच्चों का कहाँ से अच्छा होगा फिर हम रोएं कि जी हमारे बच्चे बद अखलाक बदाखलाक है, बदतमीज़ हैं क्यों हैं तो उन्होंने हमें कभी देखा ही नहीं अच्छा बोलते हुए हम करते नहीं देखा ये इस तरह तो फिर दीन ही न फैलता दीन तो फिर वो था जो हज़ूरबाग ललात वाम फैलाया अरे हज़रत हमारे माशरे में या हमारे गली मोहल्ले में अगर कोई बंदा हमारे साथ ज्यादाती कर देता है तो वो इससे बड़ी ज्यादाती तो नहीं है कि आकाक्रे मल सलात सलाम के रास्तों में कंटे भी बेछाए गए थे लेकिन आपने अखलाक तो नहीं छोड़ा आपने कभी उनके लिए कोई ऐसी दुआ तो नहीं फरमाई बल्कि अखलाक दीन फैलाया आज हमें देख के गैर मुस्लिम कहता हैं भाई हम गैर मुस्लिम ही ठीक है क्यों भाई वजह क्या है कि हमारे अंदर अखलाक नाम की चीज़ नहीं है और ये भी एक अजीब सा तर्जमा हमारे दरमियान चल पड़ा है जी हजरत जी मैं सच बोलता हूँ ना इसलिए मैं कड़वा लगता हूँ कि सच हमेशा कड़वा है अब ये किस चीज़ का तर्जमा है जी कि सच बोलने वाला बंदा हमेशा कड़वा होता है तो जो सच बोल रहा है वो कड़वा है उसको कोई पसंद नहीं करता अब तो यह तो कोई बात नहीं है ना। आका करी मरी सलात व सलाम से बड़ा कोई सच बोलने वाला था आप हर वक़्त हर बात पे सच फरमाते थे लेकिन आपसे ज़्यादा मीठा बोल बोलने वाला भी कोई था नहीं तो सच कड़वा नहीं है हमारा रवैया कड़वा है अब दरवाज़े पे अगर किसी को दस्तक देनी है तो मतलब दस्तक देना है दरवाज़ा तोड़ना नहीं है कि अगर किसी को समझाना है ना तो उसको समझाएं उसकी इज्जत नफ्स मजरू ना करें और हजरत दीन ऐसे नहीं फैलेगा जैसे हम हैं।